मेरे रब ने अपनी नबी की बेशुमार लामहदूद सिफ़ात में से एक सिफ़त का नाम लिया, युरीदु अन यबअसा उम्मियन मिनल उम्मियीन, कि मैं एक नबी भेजने वाला हूँ, ला यक़ूलुल खना, सुब्हान अल्लाह, ला यक़ूलुल खना, एक नबी भेजने वाला हूँ जो पूरी ज़िंदगी कभी एक लफ्ज़ ऐसा नहीं बोलेगा जिससे किसी को तकलीफ़ पहुँचे। नफल पढ़ने आसान है, तहज्जुद पढ़नी आसान है, पैदल हज करना मुश्किल काम है पर आसान है, पर इस ज़बान को रोकना कि किसी को दुख ना पहुँचे मेरी ज़बान से, इंतहाई मुश्किल काम है और बहुत आलीशान अमल है। क्या खूबसूरत बात मेरे नबी की अल्लाह ने बयान फरमाई, एक नबी भेज रहा हूँ तो पूरी ज़िंदगी ऐसा बोल नहीं बोलेगा जिससे किसी को तकलीफ़, कि